ما هو هذا الوحيد؟ ما هو مويز جعفري؟ اور آپ دیکھ رہے ہیں ایجنڈا 360. ویلکم ٹو ایجنڈا 360. آج ہم بات کریں گے کراچی کی سب سے بڑی جماعت کی یعنی کہ ایم کیو ایم پاکستان، جس کے ایک بہت مونیومنٹل شفٹ کے بعد انہوں نے اپنے بانی قائد سے جب علیحدگی اختیار کی اور وہ بانی قائد کو ایم کیو ایم لنڈن کا نمایاں ایک پارٹی چھوڑ دی، تو پھر اس کے بعد ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ فاروق ستار صاحب سامنے آئے. ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کی قیادت کے پیچھے سب لوگ ریلی کیا، ان کو ایک متفقہ طور پہ لیڈر مانا انٹل ناؤ، جبکہ سلمان مجاہد بلوچ صاحب نے کافی سیئرنگ کریٹیک کی ہے. اب ایم کیو ایم پاکستان کے سابق رکن ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے مطابق، لیکن سلمان مجاہد بلوچ صاحب کے مطابق وہ ابھی بھی ایم کیو ایم کا حصہ ہیں. ادوید صاحب ہمارے مہمان بھی ہیں، وہ آج آئی تھنک انٹرسٹنگ ہے کہ یہ سال ہی لگا اور فاروق ستار صاحب جو ہیں ہز سیٹس ان ٹربل. یہ جو ایک ٹرانزیشن پیریڈ ہوتا ہے اس میں اسٹیبلٹی جو ہے وہ ایک آبجیکٹیو ہوتا ہے کسی بھی ٹرانزیشنل لیڈر اور ایون جو آگے مستقل لیڈر بننا چاہے. اینڈ آئی تھنک ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ ایک حد تک اسٹیبلٹی کی طرف جاتی نظر آ رہی تھی اور ظاہر ہے کہ اس ہدف سے تو کافی دور تھی، لیکن ہم نے آف لیٹ ریسنٹلی ہم نے دیکھا، ایک تو ڈیپیوٹی کنوینر جب بنایا گیا کامران تیسوری صاحب کو تو سنا تھا کہ کچھ ڈسینٹ ہے رینکس میں، پھر سلمان مجاہد بلوچ صاحب کو جو ہے پارٹی سے جانے کو کہا گیا تو بھی سنا ہے کہ اس میں بھی ڈیفینیٹلی جس طرح یہ بنانے کی بات آئی ہے سامنے، اس میں لگتا یہ ہے کہ جو قائد ایم کیو ایم ہے اس کو جمہوریت کو زیادہ پسند نہیں آتی، جو بھی لیڈر آف ایم کیو ایم ایٹ اینی گیون پوائنٹ. آئی تھنک فاروق ستار صاحب کو تھوڑا سا جو ہے نا وقت کے ساتھ گرو کرنا جو ہے وہ زیادہ سوٹ کرتا. ظاہر ہے کہ وہ سربراہ تو ہیں لیکن وہ پرانی والی ایم کیو ایم کی جس طرح قیادت ہوتی تھی اس طرح کی عادت جو ہے وہ فاروق ستار صاحب کی مناسبت سے نہیں ہے لوگوں کو، تو ڈیفینیٹلی اس میں ٹائم لگتا ہے. ہمیں جوائن کر رہے ہیں سلمان مجاہد بلوچ صاحب جو کہ ممبر اسمبلی ہیں اور ٹل ریسنٹلی ایم کیو ایم پاکستان کے ممبر نیشنل اسمبلی بھی تھے اور کافی ٹاک شوز پہ بھی خاص کر جو ہے وہ ایم کیو ایم کو آ کے ریپرزینٹ کرتے تھے. ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ ان کو پارٹی سے فارغ کر دیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس لیے کیا گیا کیونکہ انہوں نے جو ہے ریزسٹ کیا تھا ایک خاتون ارم فاروقی صاحبہ جنہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کو چرسہ پہلے چھوڑ کے پی ٹی آئی جو ہے وہ جوائن کی تھی، ان کا پارٹی میں واپس آنا انہوں نے اپوز کیا جو کہ فاروق ستار صاحب کو گوارا نہیں ہوا. یہ سلمان صاحب کا کہنا ہے. سلمان صاحب تھوڑی پہلا سوال نہیں بلکہ پہلے آپ تھوڑا سا پریمس لے کریں کہ آپ کی کہانی مختصر طور پہ ہے کیا کہ آپ کو پارٹی سے کیوں نکالا. اگین آپ آج سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ حیدر بھائی. معیز بھائی دیکھیں، یہ تو ابھی تک مجھے بھی نہیں بتایا گیا نہ مجھے کمیونیکیٹ کیا گیا، اور میرا سوال ہے لائک نواز شریف کہ ان کے خلاف تو ایک فیصلہ آ گیا اور اقامہ کی بنیاد پہ انہیں نکالا گیا، لیکن مجھے تو اب تک یہی نہیں بتایا گیا کہ میں نے کون سے پارٹی کی سنگین ڈسپلن کی خلاف ورزی کر دی، اب پارٹی کے آئین کے کون سے بنیادی آرٹیکل کی میں نے خلاف ورزی کر دی جس کی بنیاد پہ مجھے صرف یہ الزام لگا کہ جی آپ نے سنگین ڈسپلنری جو ہے وائلیشن کیا ہے تو آپ کو پارٹی سے خارج کیا جاتا ہے. نہ ہی مجھے کسی نے کمیونیکیٹ کیا، نہ ہی کسی نے فون کیا، نہ ہی مجھ سے کوئی ملا، نہ ہی مجھے کسی نے بتایا. بتایا کس نے سر کہ آپ کو فارغ کر دیا گیا ہے؟ بتایا کس نے آپ کو؟ یہ فون کس نے کیا؟ مجھے میڈیا سے پتا چلا. اچھا، یعنی آپ کو فون تک نہیں؟ میڈیا سے پتا چلا، ابھی تک نہیں. یہ تو یعنی کہ ایک نارمل ٹرانسپیرنسی کے جو قواعد ہوتے ہیں وہ کسی بھی طرح سے یعنی تقاضے پورے نہیں ہوئے. سر انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے نا، دونوں پارٹی کا رائٹ ہوتا ہے، دونوں پارٹیوں کو سنا جاتا ہے، پورا پورا موقع دیا جاتا ہے اپنی صفائی پیش کرنے کا اگر کوئی الزام بھی ہے. مجھے تو وہ موقع ہی نہیں دیا گیا اور یہ تو بالکل یک طرفہ فیصلہ ہے، تو اسی بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں. ایسا کیوں ہوا سر؟ ہم نے ایک تو جو ہے وہ کیا آپ کو واقعی میں نکالا بھی ہے یا نہیں بیفور یو ڈیسائیڈڈ؟ یہ آپ کو کسی بھی طرح کوئی بھی کمیونیکیشن نہیں ہوئی؟ مجھے پارٹی سے کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوئی. ہاں لیکن خواجہ ادار صاحب نے یہ کہا ہے مجھے کہ آپ کا یہ فیصلہ ہو گیا ہے، گو کہ میں کل میٹنگ میں نہیں تھا، کل میٹنگ میں ہوا ہے، خواجہ ادار صاحب نے اس بات کی کنفرمیشن کی ہے. لیکن کل ہمارے میڈیا سیل کے اراکین کو، خاص کر امین الحق صاحب کو اور شبیر صاحب کو اتنی جلدی تھی
कि प्रेस रिलीज़ आने से पहले ही उन्होंने जो है अपने फेवरेट सहाफ़ियों को फ़ोन करना शुरू कर दिया कि जी आप बस ये खबर चलाना शुरू करें, दो मिनट में प्रेस रिलीज आ रही है। चलिए सर, ये तो ऑफिशियल लाइन है ना कि आपको नहीं पता आपको क्यों निकाला है। अब आप असल बात बताएं, आपको पता अंदाज़ा तो ज़रूर होगा क्यों निकाला आपको और किसने निकाला। हाँ जी बिल्कुल, मुझे फारूक सत्तार साहब ने निकाला, मुझे कंवर नवीद साहब ने निकाला, मुझे कामरान टेसोरी साहब ने निकाला और इनके ग्रुप ने निकाला। क्यों निकाला, उसकी दो बड़ी वजूहत हैं। एक तो मैंने पिछले हफ्ते जो एक टॉक शो था जाग टीवी का, उसमें मैंने तल्ख हकाइक बयान किए थे पार्टी के हवाले से, जो पार्टी में इख्तलाफात थे या पार्टी के जो मामला थे, पार्टी में जो चीज़ें चल रही हैं जो बेहतरी की तरफ नहीं है, जो महाजिर कौम को कराची में उर्दू बोलने वालों को वोटर सपोर्टर को जो धोखे में रखा जा रहा है, जो मामला लीडरशिप कर रही है हमसे छुपा के, पार्टी से छुपा के, वो मैंने बबांगे देह लाके, क्योंकि मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, मेरे ज़मीन ने गवारा नहीं किया, मैं मुनाफ़त मुझ में नहीं है, क्योंकि मैंने हमेशा से एमक्यूएम का मुकदमा लड़ा है और मैं एमक्यूएम का हिस्सा आज भी हूँ और मुखलिसी के साथ सिंसियरिटी के साथ लड़ा है। हम ज़हनी तौर पर तैयार होंगे सर एरम फारूकी के एपिसोड से पहले ही कि आपने जो है वो नज़रियाती तौर पर इस क़यादत पर एतमाद आपका ख़त्म हो चुका। सर सच ऐसा नहीं था, देखिए जमहूरियत है, अगर एमक्यूएम पाकिस्तान अपने आप को कहती है कि अब ये लंदन से डिसकनेक्टेड है और इसमें जमहूरियत है और इसके कोई भी मामला जो है वो डिक्टेटरशिप वाले नहीं है, अब वो नहीं है कि जी लंदन से एक हुक्म आ गया, मोतज बात कह चुके हैं, तो हमने भी अपने इख्तलाफ राय का जो हक था उसे इस्तेमाल किया विद इन पार्टी सर्कल्स, MNS के साथ, जिम्मेदारों के साथ हम ये बातें शेयर करते रहे और भी लोगों के कंसर्न थे। मीडिया पे कहना एक अलग बात नहीं है, ठीक है आपस में आप जरूर शेयर करते हैं, लेकिन ये मीडिया पे आके कहना जो है डिसिप्लिन के खिलाफ वर्जी नहीं है। नहीं जी, काहे की डिसिप्लिन के खिलाफ वर्जी, मीडिया पे आजकल क्या कुछ नहीं कहा जा रहा, जब मेरे खिलाफ देखे ना, जब एक फैमिली में अंदर इख्तलाफात होते हैं तो घर के बाहर जाके जो है अपनी डर्टी लॉन्ड्री को नहीं जो है वो धोया जाता, जरूर होंगे। नहीं जी, इख्तलाफात इस हद तक बाहर आ चुके थे मीडिया के ज़रिए, इख्तलाफात इस हद तक बाहर आ चुके थे कि अब उसको छुपाना मुश्किल था। और चंद हकाइक जो मेरे इलम में आए, जिससे मुझे दुख हुआ, की जात के अलावा आपको उनके उनके किन कामों से इख्तलाफ था सर, उन्होंने क्या ऐसा किया जिसकी वजह से आपको उनकी जात से फिर इख्तलाफ हुआ। देखें सर, पसंद नापसंद का अमल, जहाँ तक इस औरत का आपने नाम लिया, ये औरत जो है वो फारूक सत्तार साहब इसको लेकर आए DCRC में, उसको MPA बनवाया और उसके बाद ये 22 अगस्त के पहले ही पार्टी छोड़ के चली गई, इस्तीफ़ा दे दिया, फिर PTI में शामिल हो गई, फिर MQM में लाने की कोशिश की गई इसे, और कंवर नवेद साहब, खालिद मकबूल साहब, फारूक सत्तार साहब, कामरान टेसोरी साहब, किश्वर जेरा साहब ने पूरी कोशिश की इसको MQM में लाने की, लेकिन इसके हवाले से पार्टी में एक रिजेंटमेंट मौजूद था, क्योंकि हमारी बाजियों का ये कहना था कि फिर हमें और इनसे फर्क क्या रह जाएगा। कामरान टेसोरी साहब के अलावा सब MQM के साथ दो दिहाइयों से या उससे जायद से वाबस्ता हैं, टेसोरी साहब क्या अब इन लोगों के अंदर शुमार किए जाते हैं बतौर लीडर। जी बिल्कुल सर, टेसोरी साहब का तासुर ऐसा है कि जी हम पूरी MQM अब वही चला रहे हैं, वो तासुर ऐसा देते हैं कि उनके हसास इदारों से बड़े अच्छे खासे रबते हैं। सर अब ये तो फारूक सत्तार साहब से सवाल बनता है कि फारूक सत्तार साहब ने अचानक टेसोरी साहब में ऐसी क्या खूबियां देख ली कि उन्होंने पूरी पार्टी उनके हवाले कर दी। अब पार्टी के फैसले उनके बंगले पे खयाबान शमशीर में बैठ के हो रहे हैं, बहादुराबाद में या PIB में नहीं हो रहे। नहीं तो सर कुछ अंदाज़ा तो होगा आपको कि ऐसा क्यों है। बस अब ऐसा क्यों है, देखिए तीन चीज़ों की जंग है, एक तो पावर की जंग है, एक इख्तियारात की जंग है, एक पार्टी पे अपने कंट्रोल की जंग है और एक पैसे की जंग है। तो हम समझते हैं कि अगर वो ये डिसाइड कर चुके हैं कि सिर्फ पैसा कमाना है और भाग जाना है और MQM को, MQM के लोगों को, शेयर को MQM एंजॉय कर रही है, आपका इशारा अगर मतलब करप्शन पे है। सर आप मुझे बात अगर मुकम्मल करने देंगे तो बड़ी मेहरबानी आपकी, गो अहेड। दूसरा ये कि मुझे क्यों निकाला, मैं इरम की बात कर रहा था तो उस पर रिजेंटमेंट आया, सब बाजियों ने भी शोर मचाया और उसकी पार्टी में शमूलियत हमने रोकी और उसमें उसने इल्ज़ाम लगाया आमिर खान पे, फैसल पे, इजहार पे, चौथा नाम मेरा था और हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा भी किया उसने, आज भी कर रही है। और इसके अलावा फारूक सत्तार साहब को, टेसोरी साहब को, कंवर नवीद साहब को ये बात बड़ी गिरा गुजरी, उन्होंने जो है उसे शमूलियत तो नहीं होने दी। अगले दिन उसने एक वीडियो पैगाम शेयर किया जिसमें आमिर खान साहब को गद्दार कहा, बाकी को माफिया कहा, उसमें मैं भी शामिल था, उस बुनियाद पर उसकी बुनियादी रुकनीत खारिज की गई उसका बदला लेने के लिए, क्योंकि आमिर खान साहब का फैसल का इजहार का तो कुछ बिगाड़ नहीं सके, बड़ी तोपे हैं वो, उनके राजदार हैं, तो उन्होंने कहा सलमान की गर्दन पतली है, सलमान पर चाकू चला दो, उन्होंने ये चला दिया और उन्होंने बकौल उनके के मुझे पार्टी से निकाल दिया,
लेकिन MQM किसी के बाप की जागीर नहीं है। MQM शोदा की जमात है, असीरों की जमात है, मजलूम महरूम तबके की जमात है, अवाम की जमात है, और मैं उसी MQM का हिस्सा हूँ। ये वीडियो मैंने भी देखा था वैसे, और मुझे MQM से किसी का इल्ज़ाम लगाया ये आप इसका जवाब देना चाहेंगे? वो कहती हैं कि आपने एक खातून MNA के साथ तल्ख कलामी की है, उस हवाले से आपके खिलाफ इस वक्त स्पीकर के सामने एक कंप्लेंट भी है, और एक ड्राइवर के साथ आपने तल्ख कलामी की है, और उसके अलावा आपके ऊपर माली बेजाबती के भी इल्ज़ाम लगाए हैं कि आप DMC कराची किसी डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसपैलिटी से लाखों रुपए माहवार लेते हैं। मुझ साहब इसके जवाब में कोर्ट में दूंगा, और मैं इस खातून के ऊपर हद तक इज्जत का दावा करने जा रहा हूँ आज के इन इल्ज़ाम के बाद। अब कोर्ट में आके वो साबित करे कि अपनी बात में कितनी सदाकत है। तो बलोच साहब ये बताइए कि आपस में जो मामलात हैं इस वक्त, आपकी गर्दन उन्होंने पतली समझी, तो जिन लोगों की गर्दन इतनी पतली नहीं है वो आज भी पार्टी में इम्पोर्टेंट हैं, तो ये दो गरोह जब बने हुए हैं, दो धड़े हैं, तो ये पार्टी अब आगे आपको किस कहाँ नज़र आ रही है 2018 के इलेक्शन में? सर ये पार्टी को तो ये खुद ख़त्म करने की तैयारी कर चुके हैं, ये कहते हैं पार्टी है। अब ये PSP के रहनुमाओं से रातों को जाके मिल रहे हैं, दिन में मिल रहे हैं, उनसे रابطे में हैं, उनसे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जी हमें अपने साथ ले लो। अब वो अपने साथ लेने को तैयार नहीं है। आप कोई फारूक सत्तार साहब फोन करके कहते हैं कि जी मुझे उनको PSP में ले लिया जाए, ये कह रहे हैं आप? बिल्कुल यही कह रहा हूँ मैं। इनके अलावा और भी है, कौन सा रहनुमा है, कौन सा रहनुमा है, कौन सा लीडर है जो PSP के रहनुमाओं से रابطे में नहीं है? और मेरे इस दावे की तस्दीक दो दिन पहले रابطे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंसेस कॉल कर रहे हैं। सलमान साहब ये बात जरा कंफर्म कर दीजिएगा, क्योंकि आपने हद तक इज्जत का दावा करने का कहा है कि आपके खिलाफ आपके मुताबिक इस वक्त स्पीकर के सामने कोई कंप्लेंट नहीं है। सर मैं इस औरत की किसी इल्ज़ाम का जवाब आपके शो में नहीं दूंगा, मैं कोर्ट में जवाब दूंगा। ये कोर्ट में जाए, मेरे खिलाफ केस फाइल करे, अदरवाइज आई एम गोइंग टू फाइल अ डिफेमेशन सूट अगेंस्ट हर। ओके ठीक है, लेकिन आपके खिलाफ आप ये बात इन औरत की बात के अलावा आप कंफर्म कर सकते हैं हमारे साथ कि आपके खिलाफ इस वक्त कोई कंप्लेंट स्पीकर नेशनल असेंबली के सामने नहीं है? बिल्कुल नहीं है, और ये जो इल्ज़ाम लगा रही है मेरी जात पे मेरे हवाले से, ये तमाम इल्ज़ाम 3 साल पुराने हैं, और ये इल्ज़ाम MQM में एक लॉबी है जो ये नहीं चाहती कि मुझ जैसे पढ़े लिखे और काबिल लोग MQM में अब रहें, ताकि उन लोगों का जो है वो चांस बनता रहे और आगे आते रहें और MQM को हवा करते रहें। इस वक्त नहीं है, एक जमाने में थी, ये बाब अब एक बंद हो चुका है। नहीं जी किसी जमाने में नहीं थी, ना ही स्पीकर साहब ने आज तक मुझे बुलाया। लेकिन आपने भी एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया, आपने कहा कि डॉक्टर फारूक सत्तार समेत MQM की जो क़यादत है, फारूक सत्तार साहब ही को ले लें क्योंकि उनका आपने नाम लिया, वो PSP ज्वाइन करने के लिए मुलाकातें कर रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब से। देखें सर, फारूक सत्तार साहब के पास दो ऑप्शन है जी, उनको कहा गया है ज्वाइन द PSP और लीव द कंट्री, और फारूक सत्तार साहब अपने पार्टी के इजलासों में ये बात कर चुके हैं कि अगर हमने मर्जर ना किया, अगर हम PSP से ना मिले तो हमारी जमात ख़त्म हो जाएगी, हमारे लोग बिखर जाएंगे, हम अपने लोगों को नहीं बिखरने देंगे। उन्होंने PSP के साथ वर्किंग रिलेशनशिप बढ़ाने के लिए कमेटी कायम की, ये तमाम बातें वो है जो इजलासों में होती रही हैं, और वो पूरा इंक्लाइन है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हाँ ये भी चलें बता दें, फारूक सत्तार साहब को ये किसने कहा है ज्वाइन द PSP और लीव द कंट्री? बड़े मासूम है मोहित साहब, आप भी वकील हैं माशाल्लाह, और मैं भी वकील हूँ, हम अपना सोर्स नहीं बताते, क्रॉस क्वेश्चनिंग हम जरूर जज ने कहा है, हम अपना सोर्स नहीं बताते क्योंकि वकालत वरना रिलेवेंट क्यों है? वकील तो सोर्स बताते हैं, जर्नलिस्ट सोर्स नहीं बताते। इतने मासूम आप भी नहीं है। नहीं मैं मालूम करना चाह रहा हूँ कि अगर आप फारूक सत्तार साहब के ऊपर इतना संगीन इल्जाम लगाने को तैयार हैं तो उनको किसने ये खबर पेश की है या डायरेक्शन दिया है उनका नाम आप लेने को तैयार नहीं है? चले आप PSP के रहनुमाओं से कंफर्म कर लीजिए, आपके तो रास्ते हैं ना। फारूक सत्तार साहब आपके मुताबिक PSP के अंदर मुलाकात के लिए मिले हैं, बता दें। चले कोई पतली गर्दन का ही बता दें जी, बड़े नाम जी? नहीं हम आपसे पूछते, कोई पतली गर्दन ही सामने किसी की कर दें कि कौन फारूक सत्तार साहब को ये कहता है कि आप मुल्क से जाएं या PSP ज्वाइन करें, मतलब उनके मुताबिक। सर हैदर भाई NDO से आप भी आए, मैं भी आए, हम दोनों ने एक ही साथ कोर्स किया है, आप अंदाजा कर सकते हैं। अच्छा ठीक, तो अब ठीक है, ज्यादा वो क्या कहें। अब एक बात बताइए, जिस तरह फारूक सत्तार साहब आपके मुताबिक PSP के अंदर शमूलियत के लिए जाके मुलाकातें कर रहे हैं, इस तरह आप भी कर रहे हैं?
सर मेरी अब तक ना कोई मुलाकात हुई है ना कोई मेरा रابطہ हुआ है। हाँ, एक बात मैं ज़रूर बता दूँ आपको कि कल जब ये मेरा डिसीशन हुआ तो मुझे अनीस कायम खानी साहब की कॉल आई थी। उन्होंने पूछा खैरियत है, सब ठीक है, कोई ज़रूरत है तो बता देना। मैंने कहा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा जब पिछले माह जियो पे जब मेरा थ्रेट अलर्ट चला था उस वक्त भी मुझे अनीस कायम खानी साहब की कॉल आई थी, क्योंकि वो हमारे हमें बच्चों की तरह प्यार करते हैं शुरू से। उन्होंने भी उस वक्त भी खैरियत दरियाफ्त की थी, लेकिन अफसोस ये है कि मेरी पार्टी के किसी रहनुमा की मुझे कॉल नहीं आई। जी मैं कह रहा हूँ इस मोहब्बत में इजाफा होता नजर आ रहा है। देखिए जी, हकाइक पे बात करनी चाहिए हैदर साहब। और मैंने जो अपने जो लास्ट वीक जो टॉक शो किया है, अब देखें ये मोहब्बत तो मेरी मोहब्बत में तो फिलहाल इजाफा नहीं हो रहा, लेकिन हमारे बड़ों की मोहब्बत में बहुत इजाफा हो गया है। हमारा कौन सा बड़ा है जो जाके रात को डिफेंस में मुख्तलिफ रहनुमाओं से मुलाकात नहीं कर रहा? यही तो मेरा सवाल है। आप फारूक सत्तार साहब के PSP में शामिल होने के खिलाफ हैं लेकिन अपने PSP में शामिल होने के खिलाफ नहीं है, यानी कि आपको PSP बतौर एक सियासी जमात बुरी नहीं लगती? नहीं मोहित साहब, आप अपने अल्फाज मेरे मुंह में ना डालें ना, आप मेरे तर्जुमान ना बने ना। मैंने कब कहा कि मैं फारूक सत्तार साहब के जमात है या वो भी? मैं तो ये कह रहा हूँ, देखें देखें सुनिए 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 मोहित साहब, मैं कह रहा हूँ मर्जर होना चाहिए अगर कॉज के लिए है, नेशन के लिए, कौम के लिए, लेकिन सबको एतमाद में लेके करें। छुप छुप के मुलाकातें सिर्फ अपने जाती मुफाद के लिए ना करें, कौम को धोखे में ना रखें, कारकुनों को धोखे में ना रखें, खुल के बता दें। फाउंडेशन बात है कि मीडिया को मीडिया को जलसों में मिलना पड़ता है, जरूरी नहीं कि उनका मकसद ये हो कि वो धोखे में रखें हमेशा कारकुनान को। बहरहाल ये आपका इल्ज़ाम है, मुझे ये सर ये बता दें सर कि अब ये मर्जर जो प्रपोज्ड है वो किस तरह होगा, यानी कि एंड में फारूक सत्तार साहब लीडर होंगे, मुस्तफा कमाल साहब होंगे, दोनों होंगे, आप होंगे? नहीं, ये मर्जर का क्या है, ये जो थियरी है वो एक्चुअली कैसे होगा मैं नहीं पूछ रहा, बट जो आपको ये बात बताई गई है तो वो क्या है मर्जर? सर ये मेरे लेवल से ऊपर की बात है, ये बड़ों की बातें हैं, जरा बड़ों से पूछ लीजिए। नहीं, आपके सामने ये बताई तजवीज़ तो बताई गई है ना कि ये उन्हें कहा गया कि आप मर्जर कर लें, तो मर्जर का मतलब है कि MQM पाकिस्तान जम हो जाए, PSP का हिस्सा बन जाए, तो या एक कुछ भी हो जाए, नाम MQM खत्म हो जाए? ये तो देखें हैदर भाई, ये तो ऑप्शन जो है मीडिया पे आ चुके हैं ना, अखबारात में आ चुके हैं और इस पर जो है बात भी हो चुकी है। अब वो मर्जर होता है, अलाइंस बनता है, MQM का नाम ख़त्म होता है, PSP का नाम लिया जाता है, या नहीं भी होता, अब ये तो बड़े जाने उनका काम जाने वो क्या करते हैं, लेकिन जो काम भी करें वो हम जैसे कारकुनान को एतमाद में लेके जायज सियासी एंटिटी है। जब आमिर खान साहब, फैसल सब्जवारी साहब और एक और राबता कमेटी के रुकन PSP के दफ्तर जाके ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में उन्हें इन्वाइट कर रहे हैं, इट मीन्स के हमने भी उन्हें सियासी एंटिटी मान लिया है और जायज मान लिया है। जाती तौर पर आपने मान लिया है सर? बिल्कुल, जब मेरे बड़ों ने मान लिया तो मैंने ही मान लिया। सर वो अब आपके बड़े नहीं है ना, अब आप उनके ऊपर तंकीद कर रहे हैं, अब आपने अपनी उसके अलावा कोई अगर दलील दे सकते हैं? नहीं नहीं नहीं, नहीं देखें देखें देखें, मैंने ये कहा है कि MQM से मुझे कोई नहीं निकाल सकता, MQM हमारी जमात है, लेकिन फिलहाल वो MQM के बड़े हैं और मैं जो हकाइक है वो आपके सामने रख रहा हूँ। अब आप इनको ट्विस्ट करें, मोल्ड करें, वो आपकी मर्जी है। सर उनके निकालने से मुझे फर्क नहीं पड़ता, MQM किसी के बाप की जागीर नहीं है, MQM चंद मफाद परस्तों की जमात नहीं है, शोधा की जमात है, अजीरों की जमात है। मतलब सियासी जमातें जो है वो अपने अंदर से इसी तरह लोगों को निकालती है ना सर? देखें MQM से खारिज करने का इख्तियार पानी आमिर खान भी तो सुनेंगे ना, आप सुनेंगे? जी जी गो हेड मोहित भाई, आप सुनेंगे? जी गो हेड। आज भी MQM से किसी कारकुन को खारिज करने का इख्तियार बानी और कायद के पास है, जो पहले थे उसमें अभी तक आइन में तरमीम नहीं की गई। जिम्मेदार मुअत्तल तो कर सकता है, खारिज नहीं कर सकता। और फारूक सत्तार साहब कन्वेनर है राबता कमेटी के, आज भी किसी को निकालने के लिए अल्ताफ हुसैन जरूरी है। आइन ये कहता है MQM का, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो राइटिंग में लिखा हुआ है। ये कंफर्म कर। अच्छा एक और बात सर, ये तो शायद इसलिए आप कहते हैं कि फारूक सत्तार साहब 22 अगस्त के बाद भी अल्ताफ हुसैन साहब से रابطے में हैं, क्योंकि लोगों को निकालने के लिए उनके सिग्नेचर की जरूरत है अब भी? इनडायरेक्टली रابطے में है जनाब।
अच्छा, ये राबता उन्होंने क्यों रखा हुआ है आपके ख्याल से, जबकि आपको पता है कि पावर्स दैट बी जो हैं यहाँ पे इस चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। आई थिंक ये ब्रेक के बाद सलमान साहब आपसे मैं पूछूंगा कि ऐसा क्यों है आप समझते हैं कि फारूक सत्तार साहब के आज तक रवाबित हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ, और किस किस के हैं, और इसका इस्टेब्लिशमेंट का जो है फिर रद्द अमल जो है इस हवाले से जो मर्ज और ये सारी बातें होती हैं वो आगे क्या हो सकता है, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। सलमान मुजाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एमएनए हैं और एमक्यूएम पाकिस्तान के एमएनए थे एटलीस्ट टिल रिसेंटली। अब फारूक सत्तार लेड एमक्यूएम पाकिस्तान ने इनको खारिज कर दिया है बकौल इनके गैर कानूनी तौर पे। सलमान मुजाहिद बलोच साहब, आपसे मेरा सवाल वही है जो ब्रेक से पहले मैं करने जा रहा था। आप कहते हैं कि डॉक्टर फारूक सत्तार के रवाबित हैं इनडायरेक्टली अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ, सर आप आइंदा की सियासत में अल्ताफ़ हुसैन साहब का कोई रोल देखते हैं, और अगर ये रवाबित हैं तो इसका असर फारूक सत्तार साहब पे क्या पड़ सकता है? सर नो कमेंट्स कहूँगा मैं इस पे, इस चीज़ पे कि अल्ताफ़ हुसैन साहब का कोई रोल आइंदा हो सकता है सियासत में, यानी इस पे आप नो कमेंट्स कहेंगे, यानी हो सकता है? बिल्कुल बिल्कुल नो कमेंट्स कहूँगा आपके पूरे सवाल पे, दोनों हिस्सों पे। अच्छा, राजीव खानदादा साहब से आपने कल बात करते हुए पीएसपी की तरफ भी एक नरम गोशे का या फिर एक नेक नियत का इजहार किया था, पीपल्स पार्टी की तरफ भी किया था, इसकी कोई वजह सर, सियासी फ्री एजेंट होने की वजह से या सारी पार्टीज अब बहुत अच्छी हैं? देखें मैं नहीं जी, देखें ये बात नहीं है, मैं पहले भी कहता आया हूँ और मुझे इसमें कोई आड़ नहीं है, मैं एक बाज़ अमीर आदमी हूँ, मेरी अपनी राय है, मेरा अपना पॉलिटिकल एनालिसिस है, मैं किसी का गुलाम नहीं हूँ ना किसी की डिक्टेटरशिप कबूल करता हूँ। मुस्तफ़ा कमाल साहब के हवाले से सवाल किया, बिल्कुल जब मुस्तफ़ा कमाल साहब सिटी नाजिम थे, मैं उस वक्त यूसी नाजिम था बल्दिया टाउन से, और हमने एज ए टीम उनके साथ काम किया, और नो डाउट कि हम मुस्तफ़ा कमाल साहब ने शेर कराची को बनाया, उसका वाजा कंपेरिज़न आप देख लीजिए। आज के जो मेयर हैं वसीम अख्तर साहब, उनको तकरीबन 1.5 साल हो चुका, वो अभी तक इख्तियार का रोना रो रहे हैं, गो के उनको ओजेटी का फंड भी मिल रहा है, एडीपी का फंड भी मिल रहा है, पैसे भी पूरे आ रहे हैं, लेकिन इख्तियार करोना है, जो इख्तियार है वो भी इस्तेमाल नहीं हो रहे। तो इसलिए मैंने कहा था कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने शेयर को बनाया ना, ही इज़ अ डायनामिक पर्सन, उनके काम के ऊपर मैंने उनको कहा, बाकी मुस्तफ़ा कमाल को मैं मतलब जाती और क्या कहा था आप बताइए। नहीं सर आपने कहा था कि वो भी ये कहा था जरदारी सीजन पॉलिटिशियन है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, भाई से एहतराम, सियासी गुरु तो है ना। नहीं अच्छा सलमान साहब ये बताइए, केमाड़ी की सीट आपने जीती भी और बड़ी मुश्किल से जीती थी, लेकिन जीती ज़रूर थी, अब अगर वहाँ बाय इलेक्शन होता है और आप रिज़ाइन करते हैं तो वहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, आप कहाँ से लड़ेंगे, क्या इंडिपेंडेंट आप लड़ेंगे, आप सीट से रिज़ाइन कर, आप सीट से रिज़ाइन कर, क्या ये इलेक्शन होने जा रहा है, होगा तो क्या होगा यहाँ? नहीं सर मैं रिज़ाइन क्यों करूंगा, अगर मुझसे किसी ने रिज़ाइन मांगा तो मैं कहूंगा पहले आप इस्तीफ़ा दें, क्योंकि आपको और मुझे जो टिकट दिया था वो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने दिया था, मुझे फारूक सत्तार साहब ने टिकट नहीं दिया था जनाब, पहले अगर मुझसे फारूक सत्तार साहब ने किसी रास्ता कमेटी ने इस्तीफ़ा मांगा, अगर मुझसे किसी ने मांगा तो मेरा ये आर्ग्यूमेंट होगा, काउंटर आर्ग्यूमेंट होगा कि पहले आप दीजिए, पहले आप अल्ताफ़ हुसैन साहब की पार्टी छोड़िए, अल्ताफ़ हुसैन साहब का मैंडेट छोड़िए, अल्ताफ़ हुसैन साहब की दी हुई सीट छोड़िए, उसके बाद सलमान बलोच भी छोड़ देगा। तो आप भी तो कब्जा करके बैठे हैं यार पार्टी पे, कि आप पहल करें, क्योंकि आपने मतलब आपने दिलेरी दिखाई है, जिन लोगों से आपने वोट लिया था, जिस कायद के नाम पे लिया था, आज वो दोनों चीज़ हकीकत नहीं है, लोगों से जाके फ्रेश मैंडेट लें, तो इसका आपका क्या जवाब है? पहले आप देखें जी, बात यह है कि पहले मेरे पार्टी वाले दिलेरी दिखाएं, अब तक इन्होंने इतनी दिलेरी नहीं दिखाई कि ना इतनी इखला की जरूरत का मुजाहरा किया है कि मुझे फ़ोन करके यही बता दें कि हमने तुम्हें पार्टी से निकाल दिया है, पहले इतनी अखला की जरूरत का मुजाहरा तो कर ले, मैं तो दिलेरी दिखा रहा हूँ, मैंने तो 11 मार्च के छापे के बाद भी दिलेरी दिखाई, 22 अगस्त के बाद भी दिलेरी दिखाई, और देखें हमने तो 2010 से 2013 तक जो वकालत की एमक्यूएम के साथियों की, वली बाबर केस भी मैंने लड़ा और शिकारपुर में जाके लड़ा, अकेला जाता था, खौफ सिर्फ अल्लाह का है, जो रात कब्र की और बाहर की नहीं है,
लेकिन जो ये कल अमल हुआ है उससे मुझे और मेरी फैमिली को शदीद किस्म के खतरात लाइक हो चुके हैं और मैं इदारों से और हुकूमत से वक्त से एक दफ़ा फिर अपील करूंगा आपके तवज्जो से कि मेरी सिक्योरिटी को मजीद बढ़ाया जाए। ज़रूर, लेकिन ख़तरा किससे? जिन लोगों ने मुझे पार्टी से निकालने का काम किया। आपकी आपकी ज़ात को, यानी कि आपको एक पर्सनल फिजिकल थ्रेट है फारूक सत्तार साहब, वसीम अख्तर साहब, फैसल सज्जारी साहब, आमिर खान और कामरान टिसोरी साहब से। ये नाम आप ले रहे हैं जो जो इस फैसले में शामिल है। लोगों ने आपको निकाला है ना मुझे पार्टी से निकालने में, जो जो इस फैसले में शामिल है। से आपको थ्रेट है सर, या आप कहना चाह रहे हैं, इशारा ये कर रहे हैं कि MQM के पास फोर्स यूज करने वाली एलिमेंट्स आज भी हैं? सर इस पर मैं नो कमेंट्स कहूंगा। सर फारूक सत्तार साहब आपके ख्याल से ये जो कामरान तिसोरी और इरम फारूकी साहिबा के हवाले से आपको क्या लग रहा है, क्या वो अपने जो ज़्यादा करीब लोग हैं उनको ऊपर लाके जो पुराने लोग हैं उनको नीचे कर, आपका क्या इल्ज़ाम है इस हवाले से उनकी लीडरशिप के, कि वो क्या करना चाह रहे हैं आपके ख्याल से? देखें मैं फारूक सत्तार साहब का शेर दोहराऊँगा जो उन्होंने अभी जियो पर दोहराया है मेरे लिए कि हसरत उन गुंचों पर जो बिन खिले ही मुरझा गए। फारूक सत्तार साहब सरबरा तो बन गए, हादसाती सरबरा लीडर तो बन गए। एक बात बताएं, आप अल्ताफ हुसैन साहब की जो अल्ताफ हुसैन साहब के सारे बयान सामने आए हैं पाकिस्तान के हवाले से, इस यहाँ की सियासत के हवाले से, लोगों की ज़ात के हवाले से, आप उसके साथ मुत्तफिक हैं? बिल्कुल मजम्मत करता हूँ और उसी बात को मजम्मत करते हुए उसी बात के खिलाफ उसी नारे के खिलाफ मजम्मत करते हैं या साथ देते हैं? जो भी मिलिटेंट विंग था, जो भी मिलिटेंसी हुई थ्रू आउट, उसकी मजम्मत करता हूं, बिल्कुल करता हूं। अगर आप खुद इस बात को मानते हैं, जाते हुए भी 22 अगस्त को, अगर आप खुद इस बात को जानते हैं कि आप अल्ताफ हुसैन साहब के दिए हुए टिकट पर खड़े हैं आज भी, अगर आप ये जानते हैं कि उस जमाने में मिलिटेंट विंग था, अगर आप इशारा देने से इनकारी हैं कि आज मिलिटेंट विंग है या नहीं है, लेकिन ये जरूर कह रहे हैं कि आपकी जान को खतरा है, तो सर आपका जमीर किस तरह इजाजत देता है इस पार्टी की सीट पर बैठने का? बिल्कुल जान को खतरा है जनाब, बिल्कुल तो जान को खतरा है। आपको MQM का हिस्सा बने रहना और इस सीट पे फाइज रहना जो कि नेशनल असेंबली की सीट है। मोइज़ भाई देखें बात सुने, आर्ग्यूमेंट पे आर्ग्यूमेंट ना जाएं, आपका काम है सवाल करें, मैं सिर्फ आपसे इतना कह रहा हूँ। मुझे मेरा थ्रेट अलर्ट निकला है, थ्रेट अलर्ट और वो अपनी एजेंसियों ने निकाला है, तो आप भी अपने वर्ड्स मेरे मुंह में ना डाले ना जनाब। आपको अल्ताफ हुसैन साहब इतने याद क्यों आ रहे हैं? उन्हें तो आप गद्दारे बदन कहते हैं, खुद कह रहे हैं कि आपको टिकट उन्होंने दिया हुआ है। मैंने तो नहीं लिया, कह रहे हैं कि वो गद्दारे वतन। तो नहीं लिया, मैंने कहा कि उन लोगों ने इसलिए सीट नहीं छोड़ूंगा क्योंकि मुझे अल्ताफ हुसैन ने टिकट दिया हुआ है। समझिएगा आप किसी की मोहब्बत में इतने आगे मत बढ़ जाइए। मैं समझ रहा हूँ कि आपके दिल में भी क्या चल रहा है, मैं समझ रहा हूँ किसकी मोहब्बत चल रही है, तो मुझे मेरी बात कर लेने दीजिए, मुझे मेरी बात कर लेने दीजिए, आप सवाल कीजिए। अच्छा मुझे बताएं सर, अल्ताफ हुसैन साहब का जो नारा था पाकिस्तान मुर्दाबाद का, आप उसे गद्दारी के जुमरे में देखते हैं या नहीं? बिल्कुल गद्दारी है, इसीलिए तो हम 22 अगस्त को फारूक सत्तार साहब की क़यादत में ना चाहते हुए भी खड़े हुए। उनके दिए हुए टिकट को फिर आप गलत समझते हैं या नहीं? नहीं बिल्कुल नहीं समझता, क्योंकि उस वक्त जो है वो ठीक था, 22 अगस्त का जो नारा लगा है वो गलत था, मैं आज भी कहता हूँ। अच्छा तो अब आगे किसे 2018 में अब कराची की सियासत जो है वो किस तरफ जा रही है, और ये जो रिवायती MQM का वोट है, महाजर वोट है, ये कहाँ जाएगा आपके ख्याल से? PSB भी है, MQM पाकिस्तान भी है, MQM लंदन शायद पार्टिसिपेट ना कर पाए, बट हो सकता है कि एक फैक्टर हो कुछ लोगों के ना निकलने की। आप कराची का वोट और ख़ासकर ये महाजर वोट कहाँ जाता देख रहे हैं 2018 में? देखें हैदर भाई, पहले तो आई विश और मेरी दुआ है कि 2018 में इलेक्शन हो जाएं, मेरी दुआ है, लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं है एज ए सियासी कारकुन, जो मेरा अपना तजिया है, ये जो बातें चल रही हैं टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट की, नेशनल गवर्नमेंट की, और जिस तरह से नवाज शरीफ साहब ने, उनकी फैमिली ने, उनकी पार्टी ने जिस तरह से इदारों के साथ, अदलिया और फौज के साथ महाजारा का सिलसिला शुरू किया हुआ है, मुझे नहीं लगता कि ये इलेक्शन तक बात जाएगी, क्यों नवाज शरीफ साहब जो है वो सियासी शहीद बनना चाहते हैं और उनका टकराव का मकसद ही ये है कि किसी भी तरह से मुल्क पाकिस्तान में मार्शल आ जाए और हम आवाम के सामने क्या होगा, क्या तो इलेक्शन नहीं होंगे आप कह रहे हैं? मेरे ख्याल में, मुझे तो देखें, ज्यादा से ज्यादा दिसंबर,
दिसंबर या मार्च, दिसंबर में क्या होगा, मार्च का इलेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट टाइमिंग है। डजंट मैटर जी। नहीं सर, मैंने ये तो नहीं कहा, क्योंकि मैं एक जमहूरी आदमी हूँ, मैं ये बात तो नहीं कर सकता। मैं नवाज शरीफ साहब का इरादा बता रहा हूँ आपको, क्योंकि कुछ लोग कुछ पार्टी से नहीं चाहती वोटों से ही तो नवाज कर सकते मार्च में सेनेट का इलेक्शन हो, इलेक्शन ना हो। हैदर भाई देखें, सेनेट का इलेक्शन मार्च में होना है 2018 में, इमरान खान समेत दीगर सियासी जमातें ये नहीं चाहती कि सेनेट का इलेक्शन हो। अगर सेनेट का इलेक्शन हुआ तो पंजाब से बढ़तरी आ जाएगी सेनेट में नून लीग की, फिर वो जैसी चाहेंगे लेजिस्लेशन कर लेंगे, जैसी चाहेंगे जो कानून साजी कर लेंगे, आईन में तरमीम कर लेंगे। बहुत सारे ऐसे इल्ज़ामात लगे हैं जिनको आप यकीनन हद तक इज्जत के दावे कर सकते हैं, क्योंकि वो प्रूवेबल नहीं है, ईजिली प्रूवेबल नहीं है, लेकिन एक ऐसा इल्ज़ाम है जिसको आप यहाँ पे भी डिसप्रूव कर सकते हैं और आपके खिलाफ प्रूव करना भी ज़रा आसान है, डीएमसी वेस्ट की गाड़ी इस्तेमाल करने का। सर क्या ऐसा है कि डीएमसी वेस्ट की एक गाड़ी आपके ज़ेर इस्तेमाल है? अब आप पर्सनल हो रहे हैं मोहित साहब। सर डीएमसी वेस्ट आपकी है, मैं कराची की डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन वेस्ट के हवाले से सवाल कर रहा हूँ। आप पर्सनल हो रहे हैं मोहित साहब, और आप जिसके कहने पर यह सवाल कर रहे हैं, जिसके मैसेज पर सवाल कर रहे हैं, लगता है आप भी उसकी मोहब्बत में मुबतला हैं लाइक फारूक सत्तार। सर मैं वापस से सवाल पूछ लेता हूँ, क्योंकि मैं कराची की डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन वेस्ट की सरकारी गाड़ी का सवाल आपसे कर रहा हूँ। आई डोंट सी हाउ इट्स पर्सनल। क्या आप उस सरकारी गाड़ी को अपने निजी ज़ेर इस्तेमाल में रखते हैं? इट्स अ पर्सनल। आर यू एन एम्प्लॉई ऑफ डीएमसी वेस्ट? आई डोंट वांट टू गो विद यू इन आर्ग्यूमेंट। आप डीएमसी वेस्ट के मुलाजिम हैं? अगर आप उसके मुलाजिम नहीं हैं तो ये पर्सनल सवाल कैसे है? सवाल कीजिए। मैं वापस से कर लूं सर, डीएमसी वेस्ट जी, डीएमसी वेस्ट के सरकारी गाड़ी का हैदर भाई सवाल कीजिए। हैदर भाई सवाल कीजिए। आप जवाब नहीं देना चाह रहे इसका? अच्छा हैदर भाई, अच्छा सवाल कीजिए। मैं मोइज़ भाई के सवाल का जवाब भी देना चाहता, आप सवाल कीजिए, पर्सनल सवाल का जवाब नहीं दूंगा मैं। सर ये पर्सनल नहीं है, ये गाड़ी अगर रियासत की है तो पर्सनल सवाल नहीं है। आई डोंट सी हाउ इट्स पर्सनल। मैं आपसे ये नहीं पूछ रहा हूं गाड़ी खरीदी कैसे। पॉलिटिकल सवाल कीजिए, पार्टी के हवाले सवाल कीजिए। सर ये पॉलिटिकल सिनेरियो में सवाल कीजिए, नेशनल लेवल पे सवाल कीजिए। एक आप इतनी इन्फ्लुएंस जवाब नहीं देना चाह रहे। आपसे मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि आपके पास गाड़ी, वो गाड़ी आपकी जाती ज़ेरे इस्तेमाल है या नहीं? That's all I'm asking. मैं तो आपके सवाल आप का ये जरूर कह दे कि हाँ है, और मैं उसके बिल्कुल हकदार हूँ। हैदर भाई सवाल कीजिए। आई थिंक ब्रेक की तरफ हम जाएंगे अब, और ब्रेक से वापस आके इसी सिलसिले आएंगे और एमक्यूएम पाकिस्तान का भी पर्सपेक्टिव लेंगे। कामरान तिसौरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं एजेंडा 360। ब्रेक से पहले सलमान मुजाहिद बलोच साहब अपनी इल्ज़ामात लगा रहे थे जो कि यकीनन एमक्यूएम की क़यादत को, सीनियर क़यादत को संगीन नौयत के लगेंगे। वही सीनियर क़यादत और बिलखसूस उस सीनियर क़यादत के एक फ़र्द जिनकी तरफ ज़्यादातर इल्ज़ामात डायरेक्टेड थे, उन्होंने अब हमें ज्वाइन किया है, कामरान तिसौरी साहब। आप बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना वक्त निकाला। सर ये काफ़ी सीरियस एलिगेशन हैं, कहते हैं कि आपने पार्टी के अंदर एक पोजीशन इस तरह बना ली है कि रीज़न आप लोग सुन नहीं रहे हैं, जमहूरी अमल आप लोग उस जमहूरी अमल का साथ नहीं दे रहे हैं। वुड यू लाइक टू आंसर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें पार्टी 22 अगस्त के बाद जब फारूक सत्तार साहब ने सरकारी संभाली है, मुख्तलिफ मराहिल से गुजर रही है, और आपने देखा कि बहुत सारे इल्जाम भाई से पहले थे, और मैं समझता हूँ कि फारूक सत्तार भाई क्यादत में मुशावरती अमल के साथ पार्टी आगे बढ़ रही है, मजबूती से बढ़ रही है। बहुत सारे लोग जो कराची के रहने वाले हैं वो उसमें शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अगर आपने देखा हो, मीडिया ने दिखाया कि मुख्तलिफ सरमाजात से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने भरपूर शमूलियतें इख्तियार की मुतहदा पाकिस्तान में। लेकिन मुतहदा पाकिस्तान जब मुशावरती अमल से गुजरती है और अब सब लोगों को साथ बिठा के मशवरा करती है, तो मैं ये समझता हूँ कि उसमें वो लोग जो तो पार्टी के डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी कर रहे हो, सलमान मुजाहिद साहब बिल्कुल हमारी पार्टी के MNA रहे हैं, पार्टी के साथ चले हैं,
लेकिन उन्होंने कुछ ऐसी बेसाबतगियां की जिसकी वजह से इनकी इस बात को क्या खिलाफ वर्जी थी कि निकालना पड़ा इस तरह बगैर सुने हुए शो कॉज कंप्लीट कर लो। अक्सरियत की राय जो थी उन्होंने सलमान मुजाहिद साहब के लिए, क्योंकि मीडिया ही ने दिखाया कि उन्होंने बहुत सारी जगहों के ऊपर वीडियो टेप सामने आई जिसमें उन्होंने धमकियां दी कुछ लोगों को और आपके मीडिया ने ही चलाई। और फिर हमसे ये सवाल किया जाता रहा कि जब सलमान मुजाहिद साहब इस किस्म की चीजें कर रहे हैं तो क्यों नहीं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाता। तो जब ये पार्टी में बात रखी गई तो मशावरती इजलास में राबता कमेटी की भारी अक्सरियत ने इस बात के ऊपर कहा कि फारूक सत्तार भाई को कि आप एक्शन लें और उनकी पार्टी की बुनियादी रुकनियत खारिज कर दी। तो मैं समझता हूँ ये पार्टी का अपना इंटरनल मामला है और सलमान मुजाहिद साहब को भी बखूबी सर वो जो इंटरनल मामले ठीक है वो उनकी जात की डिसिप्लिन के हवाले से तो सारी बात सही। वो जो आप लोगों के ऊपर इल्जाम लगाते हैं अकरबा परवरी की, लैक ऑफ डेमोक्रेटिक नॉर्म्स की, इस पार्टी के यूसरपेशन की, उसका कोई जवाब नहीं। देखें इकरा परवरी वहाँ होती है जहाँ मशावरत ना हो और मुत्तहिदा पाकिस्तान वो जमात है जो अपने कारकुनों से लेके और अपने राबता कमेटी के मेम्बरान से मशावरत करती है, कोई फैसला एक तरफा यह कामरान साहब आपकी पर्टिकुलरली आपकी हैसियत के हवाले से इशारा सलमान साहब का इस तरफ था जैसे आप MQM पाकिस्तान के जहांगीर तरीन बनते जा रहे हैं और बाहर से आके बहुत इम्पोर्टेंट हो गए हैं और सारे अहम फैसले अब ख्याबान शमशीर पे होते हैं, वो ये उनका देखें जी एक तो मैं कोई बैरून मुल्क से नहीं आया, मेरी नेशनलिटी पाकिस्तान की है, मैं कराची का रहने वाला हूँ, उर्दू स्पीकिंग हूँ और मुझे इस बात पे फख्र है कि मैं कराची का बेटा हूँ और कराची की एक ऐसी मुंतखब जमात नुमाइंदा और मकबूल जमात के अंदर मैंने शमूलियत अख्तियार की और एक साल पहले मैंने शमूलियत अख्तियार की जिस वक्त मीडिया नहीं मुझसे बल्कि आपके चैनल ने भी सवाल किया था कि जिस वक्त मुत्तहिदा पाकिस्तान अपने क्राइसिस के दौर से गुजर रही है तो आपने फंक्शन लीग छोड़ के मुत्तहिदा क्यों ज्वाइन की। तो मेरा जवाब उस वक्त ये था कि मैं कराची की एक ऐसी जमात जिसमें महाजिर होने के नाते मैं इस बात को फख्र महसूस करता हूँ कि मैं उसमें शमूलियत अख्तियार करूँ। सर आपने ये सारी बातें बिल्कुल बजा फरमाई हैं होगा तो मुझे फिर यहाँ तक। लेकिन सर आप जो कराची के हैं, उर्दू स्पीकिंग हैं, एक लॉयल सर्वेंट ऑफ द पार्टी हैं और एक साल पुराने हैं, आपको डिप्टी कन्वीनर बना दिया गया उन लोगों के ऊपर जो कि यही सब कुछ है और 30-30 साल पुराने हैं। बोल रहे हैं कि PS-114 में माइनस लंदन और बहुत दफा माइनस मुखालफत के बावजूद मैंने पार्टी के टिकट पे 18,160 वोट लिए और मैं पार्टी के अंदर फारूक सत्तार साहब की सरबराही में अपने पार्टी में अपने आप को मैं डिप्टी कन्वीनियर के बजाय कारकुन समझता हूं और पार्टी का फैसला है इसलिए मैंने कबूल किया। अगर पार्टी मुझे कोई और जिम्मेदारी देगी उसके लिए भी मैं कबूल करूंगा। यानी कि आपके अलावा बाकी सब लोग भी इलेक्शन में जब सेकंड आएंगे तो उनको डिप्टी कन्वीनर के ओहदे से नवाजा जाएगा। देखें ये पार्टी का अपना फैसला है। सर मैं यही कह रहा हूँ पार्टी का फैसला जब आप कहते हैं तो किसने क्या वोटिंग थी आपको डिप्टी कन्वीनर बनाने के लिए? पार्टी का फैसला आप इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बाय मेजॉरिटी हुआ है या सिर्फ फारूक सत्तार साहब का फैसला था? देखें अल्हम्दुलिल्लाह जब मुझे डिप्टी कन्वीनियर बनाया गया तो पार्टी के तमाम सीनियर डिप्टी कन्वीनियर पूरी की पूरी राबता कमेटी और सबका मुतफिक का फैसला था, उस पर प्रेस रिलीज जारी हुई कि पार्टी का मुतफिक का फैसला है। और मैं समझता हूँ अगर आप इससे थोड़ा सा आगे बढ़े तो पार्टी में ओहदों की नहीं बल्कि काम करना, सिंसियरिटी से काम करना, अपने लोगों के लिए काम करना और टाइम देना जो है वो पार्टी में आपको आगे लाता है। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि मैं अपनी पार्टी को टाइम दूं, अपने लोगों के काम करूं। मैं समझता हूं कि मुझे पार्टी ने अगर इस काबिल समझा, मुझे ये ओहदा दिया है तो मैं सर ये कोशिश करूंगा क्योंकि वक्त कम है तो कतअ कलामी की माजरत। ये आप जो पार्टी के जो दीगर सीनियर फिगर्स हैं, वसीम अख्तर साहब हैं, फैसल सज्जारी साहब हैं, इनके हवाले से कोई धड़ाबंदी की खबर क्या ये वाजे कर सकते हैं कि ऐसा है या नहीं? आप वसीम अख्तर साहब के सज्जारी भाई हमारी पार्टी के बहुत ही अर्दिल अजीज रहनुमा हैं, वसीम अख्तर भाई मेयर कराची हैं, सीनियर हैं, डिप्टी कन्वीनियर हैं, हमारे दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं है, हम सब एक हैं, मुशावरत करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको एक ही नजर आएंगे इंशाल्लाह ताला। सर ये मुशावरत, ये जो मुशावरती अमल है इसके अंदर मुस्तफा कमाल साहब भी शामिल होते हैं? देखिए मुस्तफ़ा कमाल साहब की अपनी पार्टी है, वो अपनी पार्टी की सरबराही कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि उनकी अपनी एक जमात है और हम अपनी जमात के तौर पे काम कर रहे हैं। तो आप बताइए कि अगर समा टीवी का प्रोग्राम कर रहा होगा उसमें जियो मुशावरत में शामिल होगा उस वक्त?
सर ये इस बात की आप तस्दीक कर रहे हैं या तर्दीद कर रहे हैं, क्योंकि सलमान मुजाहिद बलोचिस्तान कहते हैं कि ये डॉक्टर फारूक सत्तार, नहीं मैं बता दूं उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा डॉक्टर फारूक सत्तार को कुछ हलकों ने कहा है कि या तो आप पीएसपी में जम हो जाएं या आप मुल्क छोड़ के चले जाएं। उन हलकों के नाम पूछ लीजिए। जब हमने पूछा था तो उनका इशारा एस्टैब्लिशमेंट की तरफ था। मेरी ऐसी कोई एस्टैब्लिशमेंट की ना मुझे इशारा दिया है ना मुझे एस्टैब्लिशमेंट ने काबिल समझा है। जब समझेंगे तो मैं भी फिर आपको बता। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच कामरान साहब। थैंक यू टाइम व्यूअर्स। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। facebook.com/agenda360 पे जाके आप कमेंट कर सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है @agenda360 समा, वहाँ पर भी जाके कमेंट कर सकते हैं। इंशाल्लाह कल एक बार फिर 7:05 पर फिर हाजिर हैं।